الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وصحابك يا نور الله فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم تم جہاں بھی ہو مجھ پر درود پڑھو کہ تمہارا درود مجھ تک پہنچتا ہے صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد الحمدللہ 1433 سن ہجری کے ربیع النور کی آج نویں شب ہے. چاند رات سے مسلسل مدنی مذاکرے کا سلسلہ ہے. قبل اس کے کہ باقاعدہ سوال جواب کی ترکیب بنے آئیے اچھی اچھی نیتیں بڑھا لیتے ہیں. اللہ عز و جل کی رضا پانے اور ثواب کمانے کے لیے اچھی اچھی نیتیں کرتا ہوں. اول تاخیر مدنی مذاکرے میں شریک رہوں گا. از ابتدا تا انتہا موبائل فون بند رکھوں گا, نہ فون کروں گا, نہ فون وصول کروں گا, نہ میسیج کسی کو کروں گا, نہ کسی کا میسیج پڑھوں گا, اور یہ بھی چیک نہیں کروں گا کہ کس کس کا فون آیا ہے. کپڑے یا بدن یا داڑھی یا سر کے بال سہلانے, دھاگے نوچنے, انگلیوں سے زمین پر کھیلنے یا انگلیوں کے ناخنوں کو دیکھتے رہنے, اس میں دوسرا ناخن گھماتے رہنے, انگلیاں دانتوں سے چبانے, ادھر ادھر دیکھنے, باتیں کرنے, ٹیک لگانے, پردے پردہ نہ ہونے کی صورت میں گھٹنے کھڑے کر کے دوسروں کے لیے بدنگاہی کا باعث بننے, گھٹنوں میں سر رکھنے, دوسرے کو اشارے کرنے, اٹھ کر چل پڑنے وغیرہ وغیرہ سے بچتے ہوئے علم دین کی تعظیم کی خاطر جہاں تک ہو سکا دو زانوں بیٹھ کر علم دین سمجھنے کے لیے نگاہیں نیچی کیے خوب کان لگا کر سنوں گا. تو جنہوں نے نیت کی وہ دو زانو ہو بھی جائیں. التحیات پڑھتے ہیں نماز میں, جس پوزیشن میں بیٹھتے ہیں وہ دو زانو ہوتی ہے. صلو علی الحبیب وغیرہ سن کر ثواب کمانے اور صدا لگانے والے کی دلجوئی کے لیے نمایاں آواز سے جواب دوں گا. ضرورتاً سمٹ سرک کر دوسرے کے لیے جگہ کشادہ کروں گا. دھکا وغیرہ لگا تو صبر کروں گا. گورنے جھڑکنے الجھنے جھگڑنے سے بچوں گا. خاص خاص باتیں لکھ لوں گا. حسب موقع عز و جل صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور رحمت اللہ تعالیٰ علیہ پڑھوں گا. مدنی مذاکرے کے بعد خود آگے بڑھ کر سلام و مصافحہ اور انفرادی کوشش کروں گا. بنیت ادائے سنت اس دوران مسکراتا رہوں گا. اپنے لیے بھی نیتیں بڑھائے لیتا ہوں. پارہ 14 سورۃ النحل آیت نمبر 125. ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنۃ. ترجمہ کنز الایمان, اپنے رب کی راہ کی طرف بلاؤ پکی تدبیر اور اچھی نصیحت سے. میں دیے ہوئے احکام کی تعمیل کروں گا. اس فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم بلغو عنی ولوایہ, پہنچا دو میری طرف سے اگرچہ ایک ہی آئے تو, کی پیروی کروں گا. اعلاء کلمۃ الحق یعنی اللہ عز و جل کا کلمہ بلند کروں گا. نیکی کا حکم دوں گا اور برائی سے منع کروں گا. عربی و انگریزی اور مشکل الفاظ اور اشعار بولتے وقت دل کے اخلاص پر توجہ رکھوں گا, یعنی اپنی علمیت کے دھاک بٹھانی مقصودی تو بولنے سے بچوں گا. مدنی قافلے, مدنی انعامات, نیز علاقائی دورہ ورانے کی دعوت, مدرسۃ المدینہ, جامعۃ المدینہ, دار المدینہ وغیرہ کی رغبت دلاؤں گا. کہہ کہا لگانے اور لگوانے سے بچوں گا.
नज़र की हिफाजत की आदत बनाने की खातिर जवाब देने के दौरान भी और वैसे भी बैठे बैठे हत्तल इम्कान निगाह निकी रखूंगा। फालतू जुमले और गैर जरूरी अल्फाज से बचूंगा। कोई कैसे ही नागवार अंदाज में सवाल करे सब्र करूंगा। यकीनी मालूमात होगी तो ही जवाब दूंगा, वरना बुजुर्गों की सुन्नत अदा करते हुए ला आलम या ला अदरी कह दूंगा। जवाब के आखिर में वल्लाहु तआला आलम व रसूलु आलम अज़्ज़ा व जल्ला व सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम और सल्लू अलल हबीब कहूंगा। गलती की सही निशानदेही पर फौरन इज़ाला कर लूंगा। आज के मदनी मुज़ाकरे और अब तक की जो मेरी नेकियां इन पर मिलने वाला अल्लाह की रहमत के मुताबिक मिलने वाला सवाब इसाले सवाब बराए जनाब रिसालत मआब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम बवसीला रहमतुल्लिल आलमीन जुमला अंबिया व मुरसलीन खुलफाए राशिदीन उम्मातुल मुमिनीन तमाम सहाबा व ताबईन व तबे ताबईन अइम्मा मुज्तहिदीन उलमाए कामिलीन मशायख आमिलीन बुजुर्गान दीन कुल मोमिनात व मोमिनीन कुल मुस्लिमात व मुस्लिमीन खुसूसन तमाम शहीदानों असीरान करबला जख्मी करबला तमाम अहले बैतिया त्वहार इमाम आजम गौसे आजम गरीब नवाज शेख शहाबुद्दीन सोहरवर्दी ख्वाजा बहाउद्दीन नक्शबंदी ख्वाजा गरीब नवाज चिश्ती इमाम अहमद रज़ा खान इमाम गजाली सदरुशरिया सदरुल अफाजिल मुफ्ती दावत इस्लामी हाजी फारूक हाजी मुश्ताक तमाम मुबल्लिगात व मुबल्लिगीन मरहूमिन तमाम मदनी काफिलों के वो मुसाफिरीन जो वक्फ़े मदीना हैं या 25 माह या 12 माह के लिए मुसाफिर बने हैं या जो हर महीने 3 दिन सफ़र करते हैं, हर महीने मदनी इनामात का कार्ड पुर करके जमा करवाने वाले और वालियाँ तमाम मदनी बुरका पहनने वाली इस्लामी बहनें और तमाम मुसलमान इंसानों जिन्नात को ये सवाब पहुँचे। ओबी वैन काबीना बरकाती अत्तारी डेरा अल्लाह यार खान बलूचिस्तान पहुंची हुई है। तो माशाल्लाह वहां देखो नजर आ रहे ये दीवाने इतनी तादाद में माशाल्लाह कसीर तादाद में जमा है, मगर ये अब ये बलूचिस्तान थोड़ा दूर है ना अपने से, तो बेचारों के सर में टोपी भी नहीं है। इमामा तो बाद में आते आएगा, टोपियां भी नहीं पहनी उन्होंने, अब इसका मैं क्या इलाज करूं। जेब से निकालो यार टोपी तो निकालो। कोई आप किसी को नहीं बोलना, मेरे को बोलने दे बस। यानी कभी भी कोई मुकद्दस जगह पर दरगाह पर या किसी भी इस तरह के इज्तिमा में मजलिस में जाए ना तो ये नंगा सर होना जरा अच्छा नहीं है। मस्जिद में जाए तो भी नंगा सर अच्छा नहीं। कभी बुजुर्गों की बारगाह में हाजिरी का मौका मिले तो जरा सर पे टोपी कम अज कम होनी चाहिए ना। और इमामा शरीफ हो तो मदीना ही मदीना है, तो कोशिश करें कि जब भी इज्तिमा में ये यहाँ भी नंगे सर बैठे होते हैं इक्का दुक्का, लेकिन ये कि मैं इसलिए ताकीद की कि आप लोग नहीं बोलना वरना फिर ये आएंगे नहीं, नंगे सर वाला फिर शर्माएगा बेचारे में, टोपी भी नहीं होगी तो करेगा क्या, फिर आप बोलोगे टोपी पहन तो वो फिर हाँ लेकर आता हूँ करके हो सकता है बेचारा झूठ बोलना पड़े उसको और चला जाए। इसलिए मैंने ये इशारा कर दिया, खुद ही अपने तौर पर इशारा किया, मैंने समझा दिया। और अगर कोई नंगा सर है तो गुनाहगार नहीं है, नंगे सर वाले को गुनाह नहीं मिलता, बेहतर है मतलब बा नसीब। यहाँ नंगे सर वाले को बेनसीब भी नहीं बोलेगा, बदनसीब भी नहीं है, इसलिए मैं बादब बा नसीब बोला करता हूँ, बेअदब बेनसीब नहीं बोलता। हाँ सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो बेअदब है इसके बारे में बोलूंगा कि बादब बा नसीब बेअदब बेनसीब, यहाँ तो बोलेंगे ना अपने। इस तरह जो मदीने तैयबा का अदब नहीं करता उसको भी बेअदब बेनसीब बोलेंगे हम, लेकिन यहाँ जो टोपी नहीं पहनता उसको बेनसीब या बदनसीब ये नहीं बोलेंगे। तो अच्छी बात है, टोपी पहननी चाहिए,
पहले तो आम लोग जो थे ना, बड़े बूढ़े खासकर जवान भी मैंने देखे, पहले सब टोपियां पहनते थे। हमारे बचपन का मतलब ये बहुत पहले की बात है, टोपियां पहनते थे लोग, अक्सर पहनते थे, नंगे सर कम होते थे, अब नंगे सर ज्यादा है, टोपी कम है। यानी इमामा, हम इमामा पहनाने की तरकीबें कर रहे हैं, ये टोपियां उतारे जा रहे हैं, अब होगा क्या अपना। लेकिन इंशाअल्लाह शैतान के खिलाफ जंग है, इंशाअल्लाह शैतान अपना काम किए जा रहा, हम इंशाअल्लाह अपना काम किए जा रहे हैं, शैतान को दम नहीं लेने देंगे, इसका पीछा करते रहेंगे। आज माशाअल्लाह मजलिस मक्तूबा तो तावीज़ात अख्तारिया, यूं तो मेरी यानी सारी मजलिसें मेरी हैं, लेकिन इसकी नस्बत यानी कुछ ज्यादा मेरी तरफ है, कि इसमें तो मेरा नाम भी इस्तेमाल हो रहा है ना, और मेरी तरफ से तावीज़ात पेश किए जाते हैं। अगरचे मैं सारे तावीज़ात नहीं बनाता, लेकिन बहरहाल वो हमारी तरकीब होती है कि बनाए जाते हैं, क्योंकि लाखों तावीज़ात जाते हैं, मैं बना नहीं सकता। मेरी तरफ से मक्तूबात जाते हैं, जवाबात, तो उनकी भी तादाद आप अभी सुनेंगे तो आपको ताज्जुब होगा। तो ये कि मैं ना मक्तूब पढ़ सकता हूँ ना लिख सकता हूँ, पढ़ ही नहीं सकता, तो लिखना तो दूर की बात है। एक एक करके इन मक्तूबात को मैं देख भी नहीं सकता, इतने होते हैं। तो इनकी अब मुख्तसर से कारकर्दगी मुलाजा हो। पाकिस्तान में तावीज़ात के बस्ते कमोबेश 600 हैं, और पाकिस्तान से बाहर बैरून मुल्क 160 के करीब, तो यूं 760 हो गए कुल बस्ते तावीज़ात के, जहां फी सबीलिल्लाह तावीज़ात देते हैं। तो तावीज़ात कितने, ये भी सुन लीजिए, हर माह तकरीबन, बल्कि लिखा है कि हर माह 6 लाख से जायद, 6 लिखा 4 लिखा 4, क्योंकि उर्दू में इस तरह 6 लिखते हैं ना मदनी हिंसों में, हर माह 4 लाख से जायद तावीज़ात औराद अत्तारिया फी सबीलिल्लाह दिए जाते हैं। ये 4 लाख कोई नानी माँ का घर नहीं है, 1 लाख में 100,000 होते हैं। तो अंदर स्टूडेंट मैं इतने बना ही नहीं सकता, इस तरह भाई इस की तरकीबें ये रहती हैं, क्योंकि हम ये तावीज़ छपवाते भी नहीं है, हाथ से लिखवाते हैं। तो छपवाने से मैं मुतमईन नहीं हूँ, तावीज़ की एक मखसूस चाल होती है, और साहिब इजाज़त लिखता है, प्रेस को इजाज़त कौन देगा। अभी तक जहन बना नहीं है छपवाने का तावीज़ात, जब बनेगा तब देख लेंगे, फिलहाल तो ये हाथों से लिखने पड़ते हैं। हर माह 60,000 से जायद मुझे आए हुए, 60,000 से जायद मुझे आए हुए, इलियास को आए हुए मक्तूबात का बाई हैंड या बाई नेट या बाई पोस्ट जवाब दिया जाता है। हमारी मजलिस, ये मजलिस तावीज़ात वाली जो मजलिस है, ये इतने काफिले सफ़र करवाती है, इतने काफिले सफ़र करवाती है, कि मजलिस काफिला का तो काम ही काफिले सफ़र करवाना, उससे हटकर मैं बता रहा हूँ कि इनके बाद अगर कम से कम दूसरा नंबर आप देना चाहें तो सबसे ज़्यादा काफिले यही मजलिस सफ़र करवाती है, सबसे ज़्यादा मदनी अतियात यही मजलिस जमा करती है। मेरे जो मुझे कारकर्दगी मिलती है, सबके तो कारकर्दगी मिलती नहीं ना मुझे, तो इनकी कारकर्दगी बहुत यानी कि टफ होती है, जोरदार दार जोर, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि मुहम्मद। मदनी मुज़ाकरे का सिलसिला जारी है, आप सवालात कीजिए, हर सवाल का जवाब वो भी सवाब दे पाऊँ ये ज़रूरी नहीं, भूल करता पाएँ फ़ौरन मेरी इस्लाह फरमाएँ, मुझे आए बाएँ शाएँ करता नहीं, अपने मौके पर बिला वजह अड़ता नहीं, शुक्रिया के साथ रुजू करता पाएंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल्ला। अस्सलामु अलैकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह।
मेरा नाम उमेर रियाज है, मेरा ताल्लुक साउथ अफ्रीका के शहर प्रिटोरिया से है। मेरा प्यारे बाबा जान की बारगाह में अर्ज है कि प्यारे बाबा जान, बारह रबी अव्वल के जुलूस के दौरान मिठाइयाँ, टॉफियाँ और चॉकलेट वगैरह बांटते वक्त नियतें क्या होनी चाहिए? रज़ा इलाही कि मैं अल्लाह की रज़ा के लिए ये लंगर तकसीम कर रहा हूँ और इसके सवाब की नियत कीजिए कि इसका सवाब खुसूसन जिनका जश्न विलादत मना रहे हैं उन प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का सवाब पहुँचे उनको, ये मेन नियत है। फिर इसका एहतराम भी हो, जो इनके नाम पर हम पेश कर रहे हैं वैसे भी अनाज का तो एहतराम है, खाने की चीज़ों का भी एहतराम है, तो इसको फेंकना इस तरह के ज़मीन में लोगों के पाँव तले रोंद दी जाए ये ठीक नहीं। इस तरह अगर निशाना देकर किसी ने चॉकलेट किसी को दी या फल फेंका किसी पर के उसने कैच कर लिया और ये पता है कि कैच कर लेगा और गिरेगा नहीं, पाँव से कुचलेगा नहीं, तो चलो फेंकने की रुख्सत हो जाएगी। लेकिन जुलूस में जिस तरह का अंदाज मैंने देखा है और जिस तरह की मारामारी होती है, चीना झपटी होती है, उनमें तो इतना गिरता है कि वो रोडों पर वो देखने को मिलता है, ना उबले हुए चने, टाफियाँ और पाँव में कुचली भी मैंने देखी है रोडों पे, सभी ने देखी होंगी जो रोडों पे जुलूस पे चलते हैं, तो ये इसीलिए कि ये फेंकते ज़्यादा हैं तो वो गिरती हैं। तो अब ऐसी सूरत में कि ये पता है कि ज़ाया होंगी तो फिर फेंकना नहीं चाहिए, हाथ में देना चाहिए। और ये भी नियत हो कि मैं अल्लाह की रज़ा के लिए कर रहा हूँ, तो फिर इसमें वो लोगों पर दिखावा और इजहार ना हो कि मैं जैसे कि मेरी वाह वाह होगी, लोग मुझे सखी बोलेंगे, दिलेर बोलेंगे कि भाई बड़ा लंगर लुटाता है, ऐसा ना, बल्कि जो भी लंगर लुटाते हैं मेरा मशवरा है कि इस पर गौर फरमा लें कि दरअसल दीन के दीगर काम जो हैं, जैसे कि ये दीनी काम, तबलीग के काम, नेकी की दावत के काम, ये मतलब इन पर खर्च करने वालों की तादाद जो है ना वो थोड़ी है, तो इनका भी ख्याल रखना चाहिए, इदारों का भी ख्याल रखना चाहिए, दीनी मदरसों का भी ख्याल रखना चाहिए कि कुछ ना कुछ रकम इसमें से दीन की खिदमत के लिए, हाँ लंगर भी ठीक किया जाए, जुलूस भी निकाला जाए, चरागाह भी करना चाहिए, कुछ ना कुछ रकम बचाकर दीन की तबलीग पर भी इसको सर्फ करना चाहिए। ये बरसों से मैं अर्ज करता रहता हूँ कि आप अपनी रकम कुछ ना कुछ बचाकर नियाजों में से लंगर रसाइल किया करो, कि आपका रिसाला पढ़कर कोई अगर चोट खा गया किसी का दिल और वो राय रास्त पर आ गया, नमाजी बन गया, आपका बेड़ा पार होगा, नहीं भी राय रास्त पर आया तब भी वो आप जो रिसाला बांटोगे इसका सवाब तो मिलेगा ना आपको, रिसाले बांटोगे तो रिसाले किताबें, या चलो भाई आपने जो अब लोग 100-100 देगे पकाते हैं, 200-200 देगे पकाते हैं पकाने वाले, वो बड़े चने लुटाते हैं, बहुत लाखों लाख रुपए का लुटाते हैं, तो ये अगर जायज़ तरीके पर तकसीम करें तो जायज़ है, इसकी ममानत नहीं है, लेकिन अगर इसमें से कुछ ऐसी तरकीब करें ना कि थोड़ा इधर थोड़ा इधर, तो इस तरह दीन के काम भी चलते रहेंगे। हाँ अगर आपने चंदा ही लंगर के लिए लिया है लोगों से, तो अब ये मदरसों में या लंगर रसाइल में ये फिर इस्तेमाल नहीं कर सकते, ये जहन में रखें, आप जिससे चंदा लें उससे बात करें कि हम ये आपकी रकम सरकार के इसाले सवाब के लिए हम रिसालों में भी तकसीम, रिसाले इसमें तकसीम करेंगे, क्योंकि रिसाले तकसीम करने का उर्फ नहीं है नियाज में, ये सिर्फ दावत इस्लामी का अपना उर्फ है, तो अवाम को इसका पता भी नहीं होता होगा, तो इसलिए वो सराहतन बात कर लें उनसे कि हम ये चने भी पकाएंगे, फल भी बांटेंगे और साथ में हम कुछ रसायल भी तकसीम करेंगे लंगर में, ये बड़े ट्रक वगैरह भर भरा कर ये लोग बांटते हैं, तो काश ये मेरे इन मदनी फूलों को सुनते हों, तो ये इस तरकीब से भी चंदे में ये शामिल कर लें, अपने जिनसे लेते हैं उनको दरख्वास्त करें कि हम रिसाले बांटेंगे, मना क्यों करेंगे, वो आपको बांटना ही है ना, तो वो इंशाल्लाह आपको ये इजाज़त दे ही देंगे, मगर एक एक से इजाज़त लेनी होगी, या जिस जिसने इजाज़त दी फिर उनके पैसों में से आप रिसाले ले सकेंगे, सबके पैसों से नहीं ले सकते, मिक्स नहीं करना फिर, तो खास ऐसे मुखय्यर दो चार पकड़ लेंगे, वो थोड़ी रकम आपको सिर्फ रिसालों के लिए दे देंगे कि चलो भाई मेरे पैसों से रिसाले बांट दो, तो उन पैसों से आप मकतबतुल मदीना से रिसाले ले लीजिए।
मगर ये फिर ट्रक में वो लूटा लूट के अंदाज में फेंकेंगे उड़ाएंगे तो ये फिर बहुत सख्त बेअदबी होंगे, फिर बेअदब बेनसीब मुझे बोलना पड़ेगा, ठीक है ना। तो रिसाले आपका ऐसा इस्ताही भाई बांटने वाला जो ट्रक के नीचे हो या तो, और वो चलते चलते लोगों के हाथों में देता रहे, या ट्रक में एक तरफ अगर फल वगैरह आप बांट रहे हैं तो दूसरी तरफ कोई रिसाले हाथ से दे रहा हो लोगों को, यह जहन में, एक भी रिसाला गिरना नहीं चाहिए, आपकी कोताही की वजह से नहीं गिरना चाहिए, और उसके हाथ में भी इस तरह देंगे उसके हाथ से भी गिरे नहीं। तो मैं उम्मीद करता हूं कि जश्न विलादत मनाने वाले ये रकम जो है लंगरों की ये कुछ दीनी कामों में भी सर्व करेंगे। इसी तरह दीगर जो बड़ी बड़ी देगें पकाते हैं, 100-100, 50-50 देगें चढ़ाते हैं लोग, बहुत चढ़ाते हैं देगें, ये सब भी अगर चाहें तो चाहें क्या, इनको चाहना चाहिए, कोशिश करें कि कुछ ना कुछ रकम लंगर रसायल पर या चलो तलबा पर सर्व कर दें कि भाई मैं इन इस रकम से एक नौजवान को आलिम दीन बनने के लिए तरकीब करूंगा, और इसका इसाले सवाब करें, हर चीज़ का इसाले सवाब हो सकता है ना, कि मैं सरकार को इसाले सवाब करूंगा, चलो भाई मसलन जामियतुल मदीना से आपने राबिता किया कि मैं जश्न विलादत की खुशी में किसी तालिब इल्म पर पूरा कोर्स जो आता है ना उसका खर्चा देना चाहता हूँ, कितना होगा साहब, भाई इतना होगा, मगर उसमें कुल्ली इख्तियारत लिए जाएंगे ताकि वो तब्दीली पैसों की भी होगी, मिक्स हो जाता है इसमें एक उस पर, तो उसकी किताबें भी उसी से आएँ और जो भी अखराजात उसके हों उसी से हों, ये तरकीब भी मुमकिन है, आप जामिया वालों से इसका मशवरा कर लें। इसी तरह भाई मदनी तरबियत गाह से रब्ता करें आप कि भाई मैं एक ईसाई भाई को राय मदीना में वक्फ करना चाहता हूँ, अब अगर वो राय मदीना में वक्फ होने वाला मजबूर है कि वो कि अगर वो बेचारा रात दिन सारी जिंदगी काम करेगा तो बच्चे क्या खाएंगे, उसके माँ बाप की भी खिदमत करनी है, तो उसका जो भी ये तरकीब बने कि उसके जो अखराज जाते हैं फिर आना जाना ट्रेनों में बसों में पल्ले से बेचारा कहाँ देगा, गरीब आदमी अंडर स्टूडेंट कहाँ से देगा, तो ये सारे अखराजात भाई कितना होगा महीने का खर्चा, तो साहब इतना होगा, तो एक मेरी तरफ से राय मदीने में वक्फ कर दो, या मेरी तरफ से 25 माह के लिए वक्फ कर दो भाई एक, मैं उसका सारा खर्चा उठाऊंगा और इसका सवाब मेरे आका को पहुँचे, भाई एक 12 माह के लिए वक्फ कर दो उसके सारे अखराजात मैं उठाऊंगा, अच्छा भाई एक मदनी काफिला 12 ईसाई भाइयों का 30-30 दिन के लिए मैं सफ़र करवाना चाहता हूँ तो आप इसका खर्चा मुझसे ले लें, 12-12 दिन के लिए सफ़र करवाना चाहता हूँ, चलो 3 दिन के लिए सफ़र करवाना चाहता हूँ, एक कोई सफ़र करवाना चाहता हूँ, तो ऐसे गरीब लोग होते हैं कि जो बेचारे सफ़र करना चाहते हैं लेकिन पल्ले पैसा नहीं होता, एक तो दुकान की छुट्टी करे, कारोबार की नौकरी की छुट्टी करे, आज महंगाई है बड़ी मुश्किल से घर का पूरा होता है, इसमें फिर ये काफिले का सफ़र भी खर्च करे, छुट्टी की तनख्वाह भी कटौती करवाए, तो ये सबके लिए मुमकिन नहीं होता, ऐसे भी होते हैं कि जिनके लिए मुमकिन होता है, इंसान हर एक के लिए मुमकिन नहीं होता, कि ज़्यादातर तबका इन कामों में गरीबों का होता है और या छोटे लोगों का होता है, जो नौकरी वाले होते हैं बहुत कम आमदनी वाले लोग होते हैं, मालदार लोग नहीं इतना मतलब सफ़र वगैरह करते हैं, अल्लाह करे ये भी सीख जाए कुर्बानियाँ देना, कम होते ही है इनमें ऐसे लोग, तो इस तरह मतलब ये कि आप सरकार के इसाले सवाब के लिए यूं भी कर सकते हैं, और इन्हीं इसी खर्चे का सवाब आप इसाले सवाब कर दें, आपकी वजह से काफिले में सफ़र करेगा 12 माह के कोई 25 माह के, क्या मालूम है कितनों को नमाजी बना लेगा, कितनों को काफिरों को मुसलमान कर लेगा, जाते हैं गैर मुस्लिम मुसलमान करते हैं ना माशाल्लाह, आप इसका अंदाजा तो लगाओ, इतने शराबियों को वो शराब का जाम उसके हाथ से लेकर इश्के रसूल का जाम पिला देगा, कितने जुवाड़ियों को जुवा के अड्डे से उठाकर मस्जिद में लाके बिठा देगा, तो ये कमी काम कर ही रहे हमारे मुबल्लिग ने, तो अंडर स्टूडेंट कोई ढकी छुपी बात नहीं है, मदनी चैनल पर इसकी बाहरें देखते रहते हैं, एक से एक बिगड़े हुए और मुजरिम पेशा जराइम पेशा लोग हैं वो आज हमारे मुबल्लिग बन ही रहे ना, अभी पिछले दिनों आपने सुना ही ना कि एक ने वो तासुरा दिए यहाँ के वो खड़े कर ज्यारत भी करवाई कि 9 साल जेल काट कर वो इतनी बड़ी दाढ़ी लेकर आपके साथ बैठे हुए थे ना, कि मुझे भाई मदनी माहौल जेल में मिला, मुबल्लिगीन ने मुझे ये सब तरबियत दी और मैं आज मदनी मरकज में आके बैठा हूँ, छुट्टी होने के बाद वो सीधा मदनी मरकज में आ गए थे। मैं इस वक्त सेंटर जेल कराची
से 9 साल के बाद रिहा हो करके सीधा फजाने मदीना में तशरीफ़ लेकर आया हूँ। हुजूर, मैं बाहर की दुनिया में बहुत कुछ नहीं हासिल किया था, मगर सेंटर जेल में आकर के मैंने कलम पाक पढ़ा और बहुत कुछ सीखा। 9 साल के अरसे में मैंने बहुत कुछ हासिल किया। इस वक्त सेंटर जेल के अंदर में बहुत अच्छी तरबियत दी जा रही है और हम लोग अच्छा तालीम हासिल करते हैं अंदर, माशाल्लाह, नमाज की तरबियत वगैरह वगैरह। जेल से फारिग होकर 9 साल की जेल काटकर, ये 9 साल कहना आसान है, 9 घंटे भी जेल में कोई निकाल के देखे तो पता चले कितने भी सोस होते। बहुत आजमाइश होती है जेल के अंदर, जेल जेल होती है ना। एक दिन छुट्टी का अगर हम अकेले हो जाए घर में, कोई दोस्त मिलने ना आए और हम भी ना जा सकें, या बीमार हो जाए, बुखार आ जाए, कोई उसी बोरियत होती है घर में, तो 9 साल कैसे काटेंगे उसे। तो अल्हम्दुलिल्लाह कितने कैदी इस तरह राय रास्त पर आ गए अल्हम्दुलिल्लाह, जो बिगड़े हुए थे। बहरहाल ये कि आप जश्न विलादत किस तरह मनाना है इस पर आप गौर करते रहे कि ईसा अलैहि सवाब, देखो व्यापारी बने इस मामले में कि सवाब किस काम में ज़्यादा से ज़्यादा मिलेगा। तो इल्म दीन पर भी खर्च करें, दीन की तबलीग पर भी खर्च करें, नेकी की दावत आम करने पर भी जश्न विलादत की रकम खर्च करें। चरागा करना भी जायज़ है, चलो भाई हमने 1200 बल्ब लगा दिए, ये भी जायज़ है। तो अगर हम 1200 में से 700 कम कर दें, 500 लगाएं, और 700 बल्बों का जो पैसा है वो अगर दीन की तबलीग पर खर्च कर दें, अमरुम बिल मारूफ और नेकी की दावत पर खर्च कर दें, और इसका ही साले सवाब सरकार को कर दें। हर अफजल काम तो यही रहेगा ना, नेकी की दावत पर खर्च करना, तो इस पर भी थोड़ी तवज्जो दे लिया करना। और जश्न विलादत भी मनाना नहीं छोड़ेंगे हम। हाँ, झंडा सस्ता 20-30 रुपए का होता होगा, 25 रुपए का होता होगा, ये आप 12 झंडे लगा दो, बल्ब भी लगाओ, लेकिन इसकी बचत कर करा के 12 में से अगर 12 ही झंडे के पैसे हैं तो भाई 5 झंडे लगाओ, 55 के 5 और 7 झंडों की रकम के लंगर रसाइल कर दो, या जामियतुल मदीना की खिदमत कर दो, मदरसतुल मदीना की खिदमत कर दो, या फिर मदनी तरबियत गाह पर आकर के कोई काफिला सफ़र करवा दो, काफिले में एक इस्लाम भाई, 2 इस्लाम भाइयों को सफ़र करवा दो अपने पैसों से, अपनी तरफ से नहीं, ये मदनी तरबियत गाह के थ्रू ही होगा। इनको तरीका आता होता कि किस तरह करना है, आपसे कोई लेकर भी खा पी जाएगा पता भी नहीं चलेगा, खतरा रहेगा। इमामा पेन का चीटर भी तो आ ही जाते हैं ना, अगर जीने की ख्वाहिश है तो कुछ पहचान पैदा कर। उम्मीद है कि मेरी इन मदनी इल्तिजाओं पर भी आप अपने कान धरेंगे इंशाअल्लाह। देखो भाई हमारे से पैसे ला रहा है, मैं झंडे उठा लेता हूँ, गीबत की खैर नहीं है, जारी रहेगी, सजा रहेगा, सजी रहेगी, सजी रहेगी, झुकी रहेगी, झुकी रहेगी, सोस सोस बाद में बोलो, बाद में बोलो, बाद में बोलो, जारी रहेगी जज़ाकअल्लाह। और इस वक्त एक इस्लामी भाई 126, एक इस्लामी भाई एक इस्लामी ने 1,126, एक इस्लामी भाई ने 1,126, सुभानअल्लाह, एक इस्लामी भाई ने 1,126, और एक इस्लामी भाई ने 26,000, ये पाकिस्तानी रुपये के मुताबिक नजर रसाइल की नियत की है। अल्लाह अल्लाह, ये बैंकॉक वालों ने फरमाया कि लंगर कहाँ कर रहा है, बैंकॉक वालों ने, यहाँ बैंकॉक में हाजिर हूँ, माशाल्लाह। आज यार डेरा अल्लाह यार, तो देखो यार इन्होंने तो ढेर लगा दिए ऐसे भाइयों का, ये गरीब लोग है बेचारे, कुछ इनमें भी लंगर साल बटवा दो, ये बलोचिस्तान वालों में बाबा यहाँ बांटे, बाबुल मदीना बांटे, बांग्लादेश बांटे, जहाँ दुनिया में जहाँ जाए बोले ठीक है ना भाई। अभी तो देखो बलोचिस्तान की बारी आज,
एक इस्लामी भाई ने ऊना का दोनों हदीस फारिग होने तक दो इस्लामी भाई, एक ने दो, एक ने दो, एक ने एक इस्लामी भाई की नियत की है कि इंशाल्लाह ऊना से लेकर दोनों हदीस फारिग होने तक कुल इन इस्लामी भाइयों के अखराजात हम अपने जिम्मे लेते हैं। सुभान अल्लाह। अच्छा ये जो भी ऐसी जो तरकीब दे रहे हैं ना, इनकी खिदमत में अर्ज है कि इनमें ये कुछ ऐसे इख्तियार दे दें, क्योंकि बाज़ों का तालिब इल्म जोश में आके पढ़ता तो है लेकिन आधे रास्ते में ड्रॉप हो जाता है, वो मतलब वो होता है ना, दिल नहीं लगता, वो चला जाता है। तो ऐसी कि भाई ये इख्तियार कुल्ली इख्तियार वाली को तरकीब हो कि ये रकम दूसरों पर भी खर्च की जा सके, वरना तो मसाइल हो जाएंगे ना कि वो चार साल पढ़ा और फिर वो चला गया, या बीमार हो गया, या घर वालों ने उसको बुला लिया, कोई रोज़गार के मसले हो जाते हैं, किसी का बाप फोत हो जाता है, किसी का कमाने वाला बड़ा भाई होता है वो फोत हो जाता है, तो इसको कमाना पड़ता है, तो यूँ भी चले जाते हैं। बाज़ों का खुद बेचारे फोत हो जाते हैं, आए दिन तलबा की फोतियाँ हो रही हैं बेचारे, ज़ाहिर है कि इतनी अपने पास हज़ारों जब है तो उसमें फोतियाँ भी तो होती हैं ना, तो इसलिए ऐसे इख्तियार ले ली जाए, वो मजलिस को दे दिया जाए कि वो जिस तरह चाहे, हाँ कि वो इस तरह ये इस पर खर्च करें कि एक तालिब इल्म पर खर्च करें, लेकिन अगर कोई ज़रूरत हो को दो तालिबों में भी या कई तालिबों में भी ये वो तालिबुल इल्मों में वो इसको डिवाइड कर सकें। इसी तरह मदनी काफिले वालों को भी दें। क्योंकि हो सकता है बाद महीना गुजर जाता है और लंगर नहीं हो पाता, कोई तरकीब नहीं बन पाती, तो इंशाल्लाह इसका मकसद मदीना नजर रसाइल कर देगा आपके इस रकम के अल्लाह ने चाहा तो, इसलिए हमको मतलब पूरी इख्तियार दे रही है जी। सब जब चाहे जब मुनासिब हो ये कर रहे हैं, हम सारा साल ही लंगर रसाइल चलता रहता अपना। भाई किस टाइम पे 1,12,000 की नियत, माशाल्लाह 1,12,000 का यहाँ भी एक पैगाम आ गया, काफिले में सफर करवाने वालों। अच्छा 1,12,000 रुपए काफिले में सफर करवाने, 1,12,000 रुपए काफिले में सफर करवाने के लिए किसी ने ये पैगाम दिया हमारे दारुल इफ्ता के इस्ताई भाई को, माशाल्लाह। बाबा अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल, बाबुल मदीना के एक इस्लामी भाई ने आपकी तरगीब दिलाने पर 1,12,000 की नियत लंगर रसाइल की पेश की है, अल्हम्दुलिल्लाह। और साथ ही एक वक्फ मुबल्लिग के हवाले से जो आपने इरशाद फरमाया जी, जी, जी। कि उनका भी कहना है कि एक वक्फ मुबल्लिग आप रखें, इंशाल्लाह अज़्ज़ा वजल इसके जो मुशायरे की जो तरकीब है वो हमारी फैक्ट्री से होगी। उसको मुशायरा नाम ना दें, उसके अखराजात जी, अखराजात तो ट्रेनों में जाएगा, बसों में जाएगा, खाएगा बेचारा, घर में खाता आदमी 5 रुपये में पेट भर जाता है, होटल में खाएगा तो 25-50 ले लेते हैं, दाल भी मेरा ख्याल 25 रुपये आती होगी, होटल का तो महंगा ही होता है ना, फिर वो जब सफ़र पे जाएगा तो कभी होटल में खाएगा, काफिला साथ होगा तो मिल के पकाएंगे, कभी आजमाइशें होती हैं इसमें खर्चे ज़्यादा होते हैं, तो इस तरह के इख्तियारात मिलने चाहिए, मुशारा नहीं ये गड़बड़ हो जाएगी इसमें। ठीक है बाबा, बात ऐसे भी होते हैं कि जो मुशारा नहीं लेते, लेकिन ज़ाहिर है कि उसको अखराजात ट्रेनों के बसों के किराए कितने यार, हैदराबाद से आना जाना भाई कितना खर्चा होता है, खाली हैदराबाद जाने के 250 रुपये लगते हैं, 500 रुपये ना आने जाने के, तकरीबन 500 रुपये हैदराबाद जो सबसे करीब मशहूर शहर है अपना, 150 शायद किलोमीटर है यहाँ से बाबुल मदीना से, 150 किलोमीटर, तो वो बस वेगन और एसी कोच और मुख्तलिफ किराए होते हैं, तो वो कमोबेश 500 रुपये आने जाने का खर्च हो जाता है, तो किराए बहुत महंगे हो गए, फिर बाई एयर भी जाना पड़ता है दूसरे मुल्क अगर इसको भेजा जाता है तो उसका किराया आपके सामने आने जाने का, अगर अफ्रीका वगैरह कहीं भेजे तो वह तकरीबन किराया आने जाने का 1,50,000 के करीब जा पहुंचता है, तो इस तरह के इख्तियारात हो ना, ये वक्फ मुबल्लिग तो पूरी दुनिया में बाज़ वक़्त घुमाना पड़ता है उसको, हर जगह भेजना होता है, तो जितना आप दे सकें, जितना छेद डालेंगे मीठा होगा, तो जब तक देना चाहें, जो दे उसका भी भला, जो ना दे उसका भी भला, ज़ाहिर है ये दावत इस्लामी चल रही है आप ही हजरात के अतियात पर, अंडरस्टूड है, बगैर पैसों के तो नहीं चल सकते, पैसा तो बुनियाद है ना इसकी, के बगैर तो कदम भी नहीं उठा सकते, ना मस्जिद बन सकती है, ना मदरसा बन सकता है, ना मस्जिद चल सकती है, ना मदरसा चल सकता है, पैसे चाहिए, ये इतनी बिजली और ये सब क्या बगैर पैसे के थोड़ी हो सकती है,
इमाम के अखराजात, तो इस तरह मतलब और मतलब अपना मदनी मरकज है, कितने अखराजात हैं इसके, हज़ार किस्म के मतलब मैंने कहा इसमें मसाइल हैं, इसमें कितने तो खादिम मतलब रखने पड़ते हैं सफाई करने के लिए, सबके अखराजात होते हैं, चौकीदार रखने पड़ते हैं इसमें, हारिसिन रखने पड़ते हैं, फिर वॉक थ्रू गेट, तो ये मशीनें तो वो मशीनें, ये सब आपके तहफ्फुज के लिए रखनी पड़ती हैं, लाखों लाख रुपए एक्सपेंसेस हैं ये अपने आलम मदनी मरकज के। माशाल्लाह, हिम्मत कीजिए और आपकी अपनी दावत इस्लामी को चलाते रहिए। बाबा, एक इस्लामी भाई ने 2,26,000 के लंगर रसाइल का SMS किया है। माशाल्लाह, तो दुनिया भर में जहाँ जहाँ जिम्मेदारान अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातहुम अलिया की इस तरगीब को सुन रहे हैं, तो वो अपने अपने अहदाफ, अपनी अपनी नीयतें वो जल्द अज जल्द भेजें। मदनी चैनल के नाजरीन भी हमारे SMS पर अपनी नीयत पेश करें, ताकि आपका नाम नंबर नोट करके आपसे भी रابطہ किया जा सके। मदनी चैनल पर मेल के ज़रिए भी आप अपनी तरगीब जो है वो, आप अपनी जो नीयत है वो हमें भेजें, इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल मदनी मरकज़ से आपसे भी रابطہ किया जाएगा। तो मीठे मीठे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाज़रीन, वक्फ़ मुबल्लिग और इसी तरह जामिया के तलबा के हवाले से और लंगर रसाइल के हवाले से अमीर अहले सुन्नत ने जो हमें तरगीब इरशाद फरमाई, उस हवाले से अच्छी अच्छी नीयतें भेजिए, इंशाअल्लाह दुनिया और आखिरत की ढेरों बरकतें हासिल होंगी। सल्लू अला हबीब। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। व अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। मैं कश्मीर अवंतीपुरा से आमिर अत्तारी, मेरा सवाल ये है बापा जान की बारगाह में कि जब किसी के घर में कोई बच्चा पैदा होता है तो उसके एक महीने या डेढ़ महीने के बाद उसको किसी मज़ार, किसी अवलिया इकराम के मज़ार पर लिया जाता है, तो वहाँ उसके जो बाल होते हैं तो वो काट दिए जाते हैं, ये किस हद तक सही है? वहाँ बाल काटते हैं उसके, एक महीने के बाद उसके बाल मज़ार पर जाके काटते हैं। वैसे अकीका जो है वो मुस्तहब है, वो सातवें दिन, चौदहवें दिन, 21वें दिन या ज़िंदगी में जब भी करे सातवां हो, उसमें तो ये कि इधर जानवर पर छुरी चले, उधर बच्चों का, बच्चे का जिसका अकीका है उसके सर पर उस तरह फिरे, ये तो बच्चे के लिए, और बहुत छोटी 7 दिन की बच्ची है, 14 दिन की, उसके भी सर पर उस तरह फिराने में कोई हर्ज नहीं, अलबत्त बड़ी हो जाए तो उसका सर नहीं मुंडेंगे, बड़ा स्थाई अगर आदमी बड़ा हो जाए तो उसका भी कुछ लिखा नहीं उसे, बस ये छुरी फिरे सातवें दिन और उस तरह फिरे उस पर सर पर। खैर, तो ये तो है अकीके के लिए मुस्तफा। अब मज़ार पे जाकर ये बाल मुंडाते हैं, तो अब इसकी कोई ममानअत तो पड़ी नहीं कि ऐसा करना मना हो, और शरीयत ने जिसको मना नहीं किया हो तो वो जायज़ होता है। एक महीने की उम्र के बच्चे के अगर ये माल मुंडवाते हैं मज़ार पे जाकर, सिर्फ इतना अगर सवाल है तब तो जायज़ है, अगर इसमें कोई और गलत रस्म होती हो तो मुझे पता नहीं है, बल्कि ये भी मैंने पहली बार सुना कि ऐसा भी आप क्या करते हैं। तो ये औलिया किराम की बरकतें लेने के लिए इस तरह करते होंगे, कोई इनका तसव्वुर होता होगा, तो जब तक किसी चीज़ को शरीयत ने नाजायज़ ना कहा हो हम नाजायज़ नहीं कह सकते, एक मुबाह फेल है और अच्छी नीयत से वो सवाब का काम हो जाता है। देखो, तो जबकि कोई और वजह ममानअत ना हुआ, सिर्फ बाल मुंडाने की हद तक ये मसला मैंने जवाब दिया है, क्या पता वो ढोल पहनकर बच्चे को ले जाते हो तो फिर नाजायज़ हो जाएगा, जैसे चादरों वाले चादर चढ़ाना मज़ार पर उसकी तो इजाज़त है, लेकिन अब वो चादर के साथ साथ वो ढोल बजाते हुए जाते हैं मज़ार के उर्स में बाज़ लोग, तो ये ढोल बजाते हुए जाना ये नाजायज़ है, ढोल नहीं बजा सकते, गुनाह ही। वल्लाहु तआला अअलम व रसूलुहु अअलम अज़्ज़ा व जल्ला व सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि व सल्लम
صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. پاپا یہ جو بال ہیں یہ تو ساتویں دن منڈا دینے چاہیے نا, کیونکہ یہ گندگی سے تعبیر کیا گیا ہے اس کو روایتوں میں, تو اس کو تو فوری دور کرنا چاہیے تاکہ بچے سے یہ دور ہو جائے. اگرچہ گناہ نہیں اتنا لیٹ کرنا, لیکن جلد از جلد اس کو دور کر لینے چاہیے بچے سے. جی ساتویں دن, چودھویں دن, اکیسویں دن, بہتر افضل یہ کہ ساتویں ہی دن اس کا عقیقہ کر لیا جائے. تو اب ساتویں دن بھی کر لیا اور اگر ایک ماہ کا ہوا تب جا کر منڈوائے تو یہ ڈبلنگ ڈبل ہوا, بچے کا سر ہوتا ہے نازک, چھل نہ جاتا ہوں کہیں اس طرح سے. تو اور کوئی اگر وجہ ممانعت ہے تو وہ منع ہو جائے گا. خیر اس کے ماہر ہوتے ہیں یہ نائی جو ہوتے ہیں نا, خود ہمت نہیں کرنی چاہیے اپنے اس نازک بچے کے سر کو مونڈنے کے لیے, اس کے ماہر کو ہی یہ کام دینا چاہیے. ایسا نہ ہو کہ آپ مطلب ہے ٹک لگا دیں بےچارے کا سر ہی کاٹ کے رکھ دیں, چھیل ڈالیں سر بال کے ساتھ ساتھ چمڑا, وہ تکلیف میں آ جائے گا نا بچہ. واللہ تعالی اعلم ورسول اعلم عز وجل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. السلام علیکم بابا. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام محمد شفیق عطاری ہے. میرا سوال یہ ہے کہ میں نے 12 ربیع الاول کا اسٹال لگایا ہوا ہے اور اس کا جو زمین پہ سایہ پڑتا ہے اس سے بچنا ثواب ہے یا نہیں؟ ماشاء اللہ, اس میں کوئی حرج نہیں ہے, سایہ تو پڑے گا نا. اب جھنڈے کا تو پڑے گا, بندے کا بھی تو پڑتا ہے, بندہ بھی تو قابل احترام ہوتا ہے جو قابل احترام ہوتا ہے, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. واللہ تعالی اعلم ورسول اعلم عز وجل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سوال ہے محمد یامین عطاری جدہ سے, علاقہ جنت الفردوس. میرا پیارا, میرے فران پیارے باپا جان کی بارگاہ میں یہ ہے کہ کتابوں میں سنا ہے, علماء کرام سے سنا ہے کہ جب سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ولادت بسعادت ہوئی تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے 3 جھنڈے نصب کیے تھے, ایک مشرق میں, ایک مغرب میں, ایک کعبے کی چھت پہ. پوچھنا یہ ہے کہ وہ جھنڈے کس کلر کے تھے؟ جزاک اللہ خیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ تو میرے کو بھی تجسس ہے کس رنگ کے تھے, ذہن میں خیال آتا ہے لیکن کہیں پڑھنے میں آیا نہیں وہ کس رنگ کے تھے. واللہ تعالی اعلم ورسول اعلم عز وجل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں کشمیر ہند سے محمد الطاف عطاری آپ کی بارگاہ میں سوال عرض کرنا چاہتا ہوں کہ شادی میں جو دلہن کو کہنیوں تک مہندی لگاتے ہیں یہ جائز ہے یا نہیں؟ کوہنیوں تک لگاتے ہیں, وہ بیوٹی پارلر سے سب کچھ لگتا. اچھا اچھا, اس میں حرج کیا ہے؟ کوئی حرج نہیں, یہ تو زینت ہے اور عورت کے لیے تو مہندی ہاتھوں پہ لگانا جائز, ہاتھوں میں پیر پہ مرد کو اجازت نہیں ہے ہاتھ پاؤں پہ مہندی لگانے کی. مرد داڑھی میں لگا سکتا ہے, سر کے بال میں لگا سکتا ہے. جن جگہوں پر عورتیں لگاتی ہیں مہندی ان جگہوں پر مرد نہیں لگا سکتا تاکہ اس کی نقالی نہ ہو جائے عورت کی. واللہ تعالی اعلم ورسول اعلم عز و جل و صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم صلوا علی النبی صلی اللہ تعالی علی محمد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد عبد السمی عطاری مظفر گڑھ سے. امیر السنت کی بارگاہ میں ایک عرض ہے کہ یا سیدی, اپنی حفاظت کے تعویذ باندھے ہوئے مگر پھر بھی بارہا نظر لگ جاتی ہے, یا سیدی کوئی حل عطا فرما دیجئے. اللہ اللہ, وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے.
ये तावीज तो एक दवा है समझो। कई मरीज होते हैं कि जिनको डॉक्टर सारी दवाएं जो इनके नजदीक बहुत यानी सॉलिड दवाएं होती हैं वो देते हैं, लेकिन मरीज दम तोड़ जाता है। तो शिफा मिन जानिबिल्ला होती है, तावीज हुआ या दवा हुई या इंजेक्शन हुआ या ऑपरेशन हुआ, ये सब वो इलाज के ज़राए हैं और सारे के सारे जन्नी होते हैं, यकीनी नहीं होते कि भाई फलां इलाज से यकीनी शिफा मिल जाएगी। तो आपको चाहिए कि आप तावीज़ के साथ साथ अपने शजरे के औराद भी पढ़ते रहें। इसमें एक से एक औराद हैं कि जो हिफाजत के लिए हैं, शायद उनमें कोताही होती होगी, हिफाजत का औराद पढ़ा करें तो इंशाअल्लाह मज़ीद हिफाजत का हिसार आपका मजबूत हो जाएगा। हिसार पर वो सुन्नतों भरा हिसार याद आ गया। सुन्नत भरा हिसार ये कि सोते वक्त मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की सुन्नत है कि हथेलियां दोनों फैला कर इस तरह सूरह कुलुवल्ला शरीफ, सूरह फलक और सूरह नास ये पढ़कर हथेलियों पर फूंक मारे। और अब ये कि इधर से शुरू करना सुन्नत है, शुरू हो यानी सर के शुरू से, तो ये फैलाता हुआ सारे बदन पर जहाँ जहाँ तक ये हाथ पहुँचता है वो हर तरफ हाथ पहुँचाए। इसी तरह तीन बार अमल करें, ये हिसार है तो इंशाअल्लाह इस तरह हिफाजत होगी आपकी। वल्लाहु तआला अअलम व रसूलुहु अअलम अज़्ज़ा व जल्ला व सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिही वसल्लम सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। मैं मुजम्मिल अत्तारी ईस्ट लंदन से बात कर रहा हूँ। प्यारे बापा जान की बारगाह में अर्ज है कि क्या लड़का और लड़की निकाह से पहले आपस में मुलाकात कर सकते हैं, और अगर कर सकते हैं तो इसका शरई दायराकार क्या है? जज़ाकल्लाहु खैरा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। दायरा कार माने काम का दायरा, औकात कार माने काम के औकात। तो शरई दायरा कार नहीं, शरई दायरा क्या है, शरई इसका तरीका क्या है कि ये दोनों मिल सके। शादी से पहले सिर्फ एक बार, वो भी मिलना नहीं है, देखना है कि दोनों एक दूसरे को देख सकते हैं, ये भी मंगनी से पहले हो जाना चाहिए, वरना फिर मंगनी तोड़ेंगे तो फिर फसाद होता है ना। दिल शिकनियाँ, दिल आजारियाँ, गिबतें, तोहमतें, बदगुमानियाँ, पता नहीं दुकान का मेन इंटरेस्ट खुल जाता है गुनाहों का। तो पहले ये हो के, और ये हदीसों में इसकी इजाज़त है, तरगीब है कि दोनों एक दूसरे को देख लें शादी से पहले, बस ये एक बार की इजाज़त है। बाकी अब शादी से पहले मुलाकात, फ़ोन पर बात वगैरह, इसकी इजाज़त नहीं। अब फ़ोन पर बात की एक सूरत हो सकती है कि जो मंगेतर है वो मुफ्ती है और इसको कोई मसले की पूछने की ज़रूरत पड़ी और किसी किस्म की वो शहवत की तरकीब का अंदेशा नहीं है, है बचना मुश्किल, तो अब उसने मसला पूछा तो वो एक इसमें इजाज़त की सूरत बनेगी। वैसे ही बेतकल्लुफी की जो मुलाकातें आजकल होती हैं या टेलीफोन की तरकीब होती हैं, इसकी तो यकीनन इजाज़त नहीं है। वल्लाहु तआला अअलम व रसूलुहु अअलम अज़्ज़ा व जल्ला व सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिही वसल्लम सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। मोहम्मद अलहा अत्तारी साउथ अफ्रीका के शहर प्रिटोरिया से। प्यारे बापा जान, हम सब घर वाले मदनी चैनल बहुत शौक से देखते हैं और ख़ास तौर पे आपके मदनी मुजाकरे हमें बहुत पसंद हैं। अल्लाह पाक आपको दोनों जहानों की भलाइयां अता फरमाए और उम्र खिजर अता फरमाए। प्यारे बापा जानी की खिदमत में अर्ज है कि साउथ अफ्रीका में कुछ लोग जिनके सर के अगले हिस्से के बाल झड़ जाते हैं
अपने ही सर के पिछले हिस्से के बाल बजरिए ऑपरेशन वो अपने सर के ऊपर लगवाते हैं, आया ऐसा शरीयत में करना दुरुस्त है या नहीं? आप हमारी बड़ी मेहरबानी रहनुमाई फरमा दीजिए। जज़ाकुमुल्लाहु खैर। आमीन। ऐसा करना जायज नहीं है। इसी तरह जिस्म का एक हिस्से की खाल निकाल कर दूसरे हिस्से की खाल पर लगाते हैं, शायद इसको प्लास्टिक सर्जरी कहते हैं, ये भी जायज नहीं है। वल्लाहु तआला अअलम व रसूलु अअलम अज़्ज़ा व जल्ला व सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। पापा अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला, आपकी तरगीब पर दुनिया भर से SMS का सिलसिला जारी है और अभी हमारे हांगकांग के ज़िम्मेदार ने SMS किया है कि हांगकांग से चंद मुखैर इस्लामी भाइयों से राबता किया, तो अल्हम्दुलिल्लाह 1,12,000 रुपए के लंगर और तकरीबन 2 इस्लामी भाइयों के जामियतुल मदीना के अखराजात का सिलसिला वो बनाएंगे वहाँ से इंशाअल्लाह। इनसे और तारीख भी ले लिया करें। ठीक है बाबा, तारीख जो भी देते हैं ना वो, ये कब तक पेमेंट करेंगे? जो पेमेंट करने का जब वक्त आता तो मंजिल यही कठिन है कौमों की ज़िंदगी में, बाकी अब ऐलान कर देना तो करते ही रहते हैं। करोड़ों करोड़ करोड़ रुपए के भी करने वालों ने किए हैं, लेकिन इनको ढूंढना कहाँ लेने के लिए पैसे? मेन मुझे ना पैसे हाथ में आए ना तब सच्चे, बाकी अब हवा में अद्धर अद्धर हैं। तो इसका मतलब अभी तक तो सारे अद्धर अद्धर हैं, एक भी हाथ में नहीं आया, एक रुपया भी हाथ में नहीं आया अपने, जो आज की तारीख में जो ये ऐलान हुए इसके। तो ये 12वीं से पहले पहले लंगर रसाइल की रकम जिम्मेदार को जमा करा दे, इसका मतलब ये। अंडरस्टूड है। ठीक। अपनी मालियात का जो जिम्मेदार हो, वाकई जिम्मेदार हो, इमाम सिर्फ इमामे वाला ना हो, वाकई जो जिम्मेदार हो ये जानता हो उससे मुतमईन हो तो उसके हाथ में दे, वरना मदनी मरकज जिंदाबाद इसके फ़ोन नंबर तो चलते रहते हैं, अकाउंट नंबर वगैरह, उसमें डायरेक्ट जमा करवा दे। खलीजी मुल्क से एक इस्लामी भाई का मैसेज आया कि 10,000 रुपये के हिसाब से 12 माह का खर्चा तालिबुल इल्म का 1,20,000 रुपये में जमा करवाऊँगा। माशाल्लाह, ये बात हुई ना, तो ये जमा करवा दे, कब तक? ये तारीख इसने भी नहीं दी। जी इन्होंने तारीख नहीं दी। जल्दी और तारीख देने में आपकी भी भलाई है कि शैतान जो है ना ये भी वार करता रहता है। सैयदना इमाम बाकिर अलैह रहमतुल्लाह अल-कादिर एक बार बैतुल खला में तशरीफ़ ले गए और फौरन बाहर से दरवाज़ा खोलकर खादिम को आवाज़ दी, अपना कुर्ता उतार कर, ऊपरी जो कुर्ता था कोई नया आया हुआ था आपके पास, वो हाथ में रखा था, खादिम हाजिर हुआ तो आपने उसको दिया कि वो फुला को दिया। जब फारिग होकर बाहर तशरीफ लाए तो खादिम ने कहा, हुजूर इतनी जल्दी क्या थी? तो मैं आप फरागत से फरागत हो जाती फिर आप मुझे दे देते, मैं दिया था। फरमाया कि मैं अंदर गया तो मेरे दिल में ख्याल आया कि इसको मैं फुला को राय खुदा में दे दूं, तो अब यह कि मैं फारिग होकर दूं तो मेरे को डर लगा कि कहीं सा मेरा दिल फिर बदल जाए, नीयत मेरी बदल जाए, तो इसलिए नेकी में जल्दी होनी चाहिए। तब ये जो बोलते हैं 3,00,000 और 3,00,000, तो नीयत को बदलते देर कितनी लगती है? सैयदना इमाम बाकिर अलैह रहमतुल्लाह अल-कादिर जो के वलियों के सरदार थे और अहले बैत अतहर के ताजदार थे, नेकी तकवा इनमें ऐसा था कि खुद तकवे को इन पर नाज था, इसके बावजूद नेकी में इतनी जल्दी किया करते, और हम लोग खाली बातें ही बनाते, हाँ करेंगे देखेंगे, अरे इंशाअल्लाह, अरे बिल्कुल आप बेफिक्र हो जाओ, मैं यूं कर दूंगा यूं कर दूंगा, ऐसी हवाई बातें मेरी सुन सुनकर कान पक गए, वरना मैं अभी तक अरबों खरबों रुपए जमा करवा चुका होता आपकी दावत इस्लामी के लिए। बड़े बड़े आसरे देते हैं लेकिन सब पेमेंट नहीं करते, तो ऐसों को भी सोचना चाहिए जो झूठ मूठ खाली आसरा देते हैं या यूं समझते हैं कि इसमें दूसरों की तरगीब होगी, चलो मैं झूठा फिगर डिक्लेयर करता हूं, बड़ा फिगर 2,26,000 मसलन जैसे कि फिगर आया, और उसकी नीयत ये हो कि मैं इसलिए कि दूसरों को दूसरे फिर कम देते हुए शर्माएंगे तो वो इससे ज़्यादा कंपटीशन में आएंगे, और मैं तो इससे ही बस ये खाली तरकीब के लिए मैंने ये दे दिया, मैंने देने वेने नहीं है, तो ये गुनाहगार हुआ। तो अल्लाह को राज़ी करना ना, पैसों को क्या करना, पैसे कौन सा इलियास को देने, किसी की जेब में हमको तो नहीं देने, नहीं तो अल्लाह की राह में खर्च होंगे ना,
ये मैंने मिसाल दी आपको, वो जिन्होंने 2,26,000 का कहा, मैं उनको जानता भी नहीं कौन है, और वो सच्चे ही होंगे, हमें उसने जन रखना है। लेकिन मैं जनरल बात करता हूँ कि, और आप भी इस दुनिया में रहते हैं, आपको भी अंदाजा है कि लोग किस तरह, मतलब है ना कि आजकल मतलब झूठ और धोखा कितना आम हो गया, तो नेकी के कामों में भी आम हो गया है। चंदे का आसरा दे देकर भी नहीं देते, तजर्बा इसलिए मैं अर्ज कर रहा हूं, रकमों का आसरा देते हैं, हम इतनी देंगे, नहीं देते। तो इसलिए अगर फौरन दे देंगे आपका भला, इसमें यूं राय खुदा में वो चले जाएंगे, सवाब का भी ढेर लग जाएगा, वरना बाद में देंगे तो फिर सोचेंगे कि यार अभी चलो यार वो यूं है, अरे हाँ यार वो सौदा जो आ रहा है ना, वो सौदा जरा तरकीब बन जाए ना, वो मैं खरीद लूँ तो उसमें नफा इतना होगा, तो चलो थोड़ा बहुत बढ़ा कर दे दूंगा, तो फिर पता चला रकम ही फंस गई, वो तो आपकी भी नीयत फिर बदल गई। तो नेकी में जल्दी करनी चाहिए, वो हदीस है वैसे, नेकी में जल्दी करो। इस मजमून की रुकने शुरा हाजी याफूर खलीजी मुल्क में हैं, वहाँ एक इस्लाम भाई को तरगीब दिलाई तो 1212 मदनी पंज सूरे लंगर करने की नीयत पेश की, फिर मैसेज आया कि कल चेक पहुँच जाएगा। 1212 मदनी पंज सूरे, जी बाबा, अगर वो मेरी आवाज़ सुन रहे तो 1212 नमाज के अहकाम करवा दें, इसमें इंशाल्लाह सवाब ज़्यादा मिलेगा। इसमें ये भी इजाज़त दे दें कि कुफ्रिया कलेमात वाली भी किताब शामिल कर ली जाए, पंचसूरा हर घर में होता है तकरीबन, और आम तौर पर ये पढ़ते नहीं इतना, तो ये कुफ्रिया कलेमात की किताब और नमाज के अहकाम ये मिक्स करके इसको 1212 की अगर तरकीब बना देना, तो उम्मीद है कि उम्मत को फ़ायदा ज़्यादा होगा इसका। बापा ये सुन रहे होंगे, जैसे ही पैगाम आता है मैं अर्ज करता हूँ इंशाअल्लाह। बापा इसी तरह हिंद नक्शबंदी काबीना कश्मीर से 1,26,000 के लंगर रसाइल की नीयत पेश की है उन्होंने, माशाल्लाह। देखो चंदा करने की इजाजत नहीं है, ये बंदा अपनी जेब से दे चंदा, तो वो मालियात का अपना चंदा दावत इस्लामी का वैसे ही करते, ये तो अपना वो उपलक्ष काम है ना, ऊपर ऊपर का, तो इसका काम ऊपर ऊपर से होना चाहिए, अपनी जेबों से। ये जो भी ऐलान करें उनको जेबों से देना है, दूसरों से नहीं, चंदा नहीं करना, इजाज़त नहीं इसकी। हाँ माँ से ले ले, बाप से ले ले, वो अलग बात है, और इसकी वजह से मालियात पर जद नहीं पड़नी चाहिए कि चलो दाऊद इस्लामी को जो वो चंदा देना था तो इसके बदले तो यूं कर लो, लंगर रसाल बांट दो, नहीं, वो फिर उसी को बरकरार रखें जो आप दाऊद इस्लामी को चंदा देते। हमारे यूके काबीना के निगरान का मैसेज आया है, इस्लामी भाई लंदन के हैं जिन्होंने 1200 पौंड के लंगर रसाइल की नीयत पेश। सुभान अल्लाह, मेरे बांग्लादेश वालों को दो, बलूचिस्तान वालों को, डेरा अल्लाह यार खान वालों को दो, बेचारे आज इतने जमा हो गए, ये गरीब है, इनको दो यार लंगर रसाइल, ये बहुत कम, मतलब इनकी आमदनी आमतौर पर कम होती है, ये लोग इतना नहीं कर सकते लंगर रसाइल वगैरह, ज़्यादा रकमें ये नहीं दे सकते। पापा खुश हो के हाथ हिला रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। देखो मैं आप लोगों की हमदर्दी करता हूँ, आप भी मेरी हमदर्दी करना, अल्लाह करोगे ना हमदर्दी मेरी। मेरी हमदर्दी ये है कि अब जितने भी आए हैं वो बिल्कुल पक्का सच्चा एहद कर लें कि अब रोजाना पांचों नमाज पढ़ा करेंगे, एक भी नमाज नहीं छूटेगी, ठीक है, ये भी जहन में रखें। तो नमाज कदा करना गुनाहगार और जहन्नम का हकदार बनाती है, तो सब इस्लामी भाई जो आए हुए वो नमाजी बन जाए पक्के, एक तो मेरा काम ये कर दें, ठीक है ना। दूसरा काम आपसे ये करवाना है कि 10, 11, 12 रबीउल नूर को सुन्नतों की तरबियत के मदनी काफिले मुझे सफर करवाने ज्यादा, क्योंकि मैं चाहता हूं कि अतराफ के गांव में भी वो जश्न विलादत की धूमे मचे, वहाँ भी नेकी की दावत की आम हो। तो डेरा अल्लाह यार खान तो ज़ाहिर है शहर है, गांव गोठों में ज़रा कम होता है रुझान, और शहर में तो फिर भी जश्न विलादत का कुछ ना कुछ सिलसिला होता रहता है। तो आप सब काफिले में या एक शहर से दूसरे शहर, जो अपना आपके यहाँ के जिम्मेदारान आपकी तरकीब बनाए, 3 दिन के मदनी काफिले में कौन कौन सफ़र करेगा, ये जो डेरा अल्लाह यार खान के इज्तिमा वाले हाथ उठाकर अपना इजहार कीजिए,
माशाल्लाह। देखो झूठ मूठ हाथ उठाएंगे गुनाहगार होंगे, जिनकी वाकई नीयत है कि मैंने सफर करना है जुम्मा हफ्ता इतवार, सिर्फ वो ही हाथ उठाए। माशाल्लाह, लेकिन हाथ थोड़े उठे हैं। मैं दूसरे शहरों से होता हुआ आपके पास पहुंचा हूं इलेक्ट्रॉनिक मुबल्लिग, तो बहुत ज्यादा हाथ उठाते थे, और इनको भी मैं ये बोलता था कि झूठा हाथ नहीं उठाना गुनाहगार होंगे, तब भी ये लोग हाथ उठाते थे कि हम सफर करेंगे। तो बलूचिस्तान वाले भी ऐसा नहीं करें ना, थोड़ा वक्त निकालो ना, हाँ हिम्मत करो, अल्लाह की राह में दो वक्त यही काम आएगा, बाकी तो दुनिया के धंधे तो खत्म होने ही नहीं है, जब तक दम है वो काम ही काम है। सब इस साहिबा हिम्मत करें, 10, 11, 12 तीन रोजा मदनी काफिले में सफर करें। बाबा कसीर इस्लामी भाई अल्हम्दुलिल्लाह तीन दिन के मदनी काफिले के लिए तैयार हैं अल्हम्दुलिल्लाह। आप पीछे मुड़ के देखिए, फरमाए मजीद इंशाल्लाह, पीछे मुड़ के देखिए कितने तैयार हैं, जरा देखें पीठ के पीछे, सारे तैयार हैं इंशाल्लाह। नहीं नहीं कम है, सारों ने हाथ ऊपर कर लिए। ऐसा नहीं करो यार, आप तो बलूचिस्तान वाले हो यार, ऐसा नहीं करो, पीछे देखो सबने हाथ नहीं उठाए, जुलूस से मिला इंशाल्लाह अतराफ में जाकर करेंगे। शाबाश, हाँ जुलूस भी निकालना, बस वहां जुलूस की इजाजत, इज्तिमा जिक्रो मिलाद की इजाजत इंशाल्लाह, जहां जहां मुमकिन हो मदनी चैनल के जरिए इज्तिमाई मिलाद में, मगर मस्जिद में नहीं, जब बाहर इकट्ठे करके साए भाइयों को, अब इज्तिमाई मिलाद भी दिखा देना बाबुल मदीना का इंशाल्लाह, सुबह बहारा भी दिखा देना, जहां मुमकिन हो जैसी सूरत हाल हो, आपके अपने नातखान भी हो, काफिले में बस निकल सफर करो यार, हर जगह जश्न विलादत की धूम, हर जगह मरहबा की धूमें मचाओ। बापा हमारे खलीजी मुल्क से हाजी याफूर ने जो तरकीब बनाई थी, तो उन्होंने नमाज के अहकाम कुफरिया कलिमात मिक्स करने की तरकीब बनाने की इजाज़त भी दे दी है, और भी हमारे दीगर कई इस्लामी भाइयों ने अच्छी अच्छी नीयतों का तोहफा जो है वो पेश किया है। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाज़रीन, दावत इस्लामी के मदनी माहौल की तो क्या ही खूब बरकतें हैं कि मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है का मदनी जहन यहाँ मिलता है। अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातहुम अलिया की इनफरादी कोशिश की बहारें हम सब देख रहे हैं कि दुनिया भर से आशिकान रसूल ये मदनी काफ़िलों में सफ़र करते हैं और ढेरों ढेर बरकतें हासिल करते हैं। दावत इस्लामी का एक मदनी काफ़िला इन दिनों बैंकॉक के सफ़र में भी है। निगरान शूरा मदनी काफ़िले के हमरा सुन्नतें आम कर रहे हैं, नेकी की दावत जगह व जगह आम करते जा रहे हैं। बापा आज एक मदनी बहार हुई है वहाँ पर, माशाल्लाह माशाल्लाह, और वो इस तरह के निगरान शूरा अपने मदनी काफ़िले के हमरा एक सफ़र पर थे, एक मकाम पर एक मोटरसाइकिल सवार से गाड़ी में बैठे बैठे रास्ता पूछने के लिए उससे कुछ बातचीत के लिए रुके, तो उसने कुछ पॉजिटिव मतलब अच्छे अंदाज से कुछ रहनुमाई की, तो निगरान शूरा ने उस पर जब इनफरादी कोशिश की तो पता चला कि वो मुसलमान नहीं है। थोड़ी देर जब गुफ्तगू हुई और उसे इस्लाम की दावत पेश की तो अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल वो मुसलमान हो गया, उसका नाम मोहम्मद अली रखा गया है। सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद। तो पापा अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल हमारे इस्लामी भाइयों ने हाथों हाथ उसका वो क्लिप तैयार किया, यहाँ भेजा, हमारी मदनी चैनल की मजलिस ने उसको एडिट भी किया, तो हमने तैयार किया है कि आप इजाजत दें तो हम वो क्लिप दिखाएं। माशाल्लाह लब्बैक सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। इस आशिकाने रसूल के सफर में जो मदनी काफिलों में सफर कर रहे हैं माशाल्लाह, फारिस्ट का जो हमारा सफर जारी है, इसमें अभी हम जा रहे थे सियोल साउथ कोरिया से किम है, तो बस में अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल बस में काफ़ी इस्लामी भाई थे, हमारा ड्राइवर गैर मुस्लिम था,
तो हमारे इस्लामी भाई ने उसको नेकी की दावत दी, इस्लाम की दावत दी, अल्हम्दुलिल्लाह अज़वजल वो ड्राइवर मुसलमान हो गए। सुभानअल्लाह। में किम है तक पहुंचते अल्हम्दुलिल्लाह। यूं अल्लाह की रहमत से अभी जैसे अभी हम सफर में थे, अभी गाड़ी में ही एक गैर मुस्लिम से रास्ता पूछा और पता चला कि वो कोई और मजहब का है, उसको ईमान की इस्लाम की दावत दी, वो भी अल्हम्दुलिल्लाह अज़वजल कलीमा पढ़ के मुसलमान हो गए और उनका नाम हमने मोहम्मद अली रखा। तो ये दावत इस्लामी के मदनी माहौल की बरकत है, मदनी काफिलों की ये बहारें हैं। आप भी दावत इस्लामी के सुन्नतों की तरबियत के मदनी काफिलों में सफ़र कीजिए और तसव्वुर कीजिए कि अगर आप किसी से मुलाकात के दौरान उसे गैर मुस्लिम हो, उसे आप ईमान की दावत दें और वो आपकी दावत कबूल करता हुआ मुसलमान हो जाए, ईमान कबूल कर ले, तो आपके सीने में जो दिल है वो खुशी के मारे कैसा मचलेगा, बल्कि दिल बाग बाग बागे मदीना हो जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह। तो मदनी काफिलों में सफर इख्तियार कीजिए। का